Assalamu alaikum. My name is Alina and my topic is role of physiotherapy and pelvic floor dysfunction. Our main topic is urinary incontinence, but the topic urinary incontinence is under the umbrella of pelvic floor dysfunction. Now, what is pelvic floor dysfunction? Pelvic floor dysfunction is basically the weakening of the pelvic floor muscles, which causes ultimately the whenever the intra-abdominal pressure increases, which causes prolapse of the pelvic organs if the pelvic muscles are not strong enough. What is the anatomy of pelvic floor? The pelvic floor consists of mainly pelvic diaphragm and associated muscles. In pelvic diaphragm, we have levator and ayer muscles, which have three more components: pubococcygeus, iliococcygeus, and puborectalis. The other one is coccygeus muscle. The main prime mover is pubococcygeus, which is from the pubic to the coccyx bone, which support the pelvic organs. Iliococcygeus is from the ilium to the coccyx bone. Puborectalis is our sling-like muscle, which wrap around the pelvic organs. And coccyx is the behind the levator and ayer muscles, and it supports the pelvic organ. The associated muscles are piriformis and obturator internus. Both are the lateral rotators of the leg, which assist the pelvic mobility. Now, what is pelvic diaphragm? It supports pelvic organs, helps in the urethral openings. Secondly, the pelvic obturator internus, piriformis are lateral rotators, which help the sacrum bones to move on the pelvis. What is the biomechanics of pelvic floor muscles? The main reasons of weakening of the pelvic floor muscle is because of the childbirth, any genetic reason, lifestyle, poor posture. The pathology behind this is the weakening of the pelvic floor, which causes prolapse of the organs. There are different conservative managements behind the surgical management, like physiotherapy, medications, behavioral changes, lifestyle modifications. The common referred diagnoses we faced are urinary and fecal incontinence, voiding dysfunctions, prolapse, pelvic pain, lower quadrant abdominal pain, pre and postnatal care, and pelvic floor dysfunction itself. According to the APTA, American Physiotherapy Association, for women health, we have categorized some pelvic floor dysfunction according to the symptoms, like supportive, hypertonus, incoordination, visceral, and chronic pelvic pain. In supportive, we face the difficulties like urinary incontinence, fecal incontinence, pelvic organ prolapse. Hypertonus and in pain causes pelvic pain, constipation, dysmenorrhea. In incoordination dysfunction, we have urinary frequency, urgency, pelvic floor dysfunctions, and in visceral, we have irritable bowel syndrome, fibroids, and in chronic pelvic pain, we have the pain lasting for about more than 6 months. Now, what is urinary incontinence? Urinary incontinence is actually a involuntary loss of urine, which is actually a social and hygienic problem, and which ultimately can be demonstrable. There are different types of urinary incontinence: stress incontinence, urge incontinence, mixed incontinence, and overflow incontinence. And stress incontinence is actually the pelvic floor weakening, which causes whenever the intra-abdominal pressure increase, the weakening of the pelvic floor muscle causes the leaking of the urine with cough and sneezing, because a cough itself increases in intra-abdominal pressure. The possible mechanism behind this is pelvic floor, muscle damage, urethral hypermobility. In urge incontinence, we have the smooth muscles of the urinary bladder, gastrosis muscle, instability. Whenever we hear, like, हमें कोई टैप से कोई आवाज आ रही हो पानी के लीकेज की या कोई नल इस तरह से बह रहा हो, तो उसकी उससे अर्जेंसी हो जाती है पेशेंट को, तो वो चाहता है कि फौरन से यूरिन लीक आउट करे, फौरन से उसे अर्जेंसी हो जाती है यूरिन करने की. Then the mixed incontinence have both combined cues. Overflow incontinence basically is because of the urethral obstruction and decreased contractility of the gastrosis muscle, which causes chronic dribbling of the urine.
Now, what is fecal incontinence? Fecal incontinence is involuntary loss of the feces, and in women is usually because of the sphincter damage during vaginal delivery. Now, pelvic organ prolapse is same like the, when the pelvic contents are protruded out because of weakening of the pelvic floor muscles. Now, moving towards the examination, we have following rules. Like, first we take the history. Prior to taking any history, we set patients to what we are going to do with him or her. Then, after giving the brief about the history, about the procedure, we go move towards the visual examination. We check the integrity, any episiotomy, incision, because which also causes any weakening of the pelvic floor muscles. We set patient as by we assess the active movement by set patient to tighten the muscles, and simply we said that whenever you go to the bathroom, aapko urgency hoti hai, washroom door hai, to aap apna urine rokne ki koshish karte hain. To bilkul waise hi tighten karna hai ki aapka urine leak na ho. Bilkul usi tarah niche ko aapko pelvic floor ke muscles ko tighten karna hai. Aur phir hame usse cuff karwana hai. Agar us cuff ke darmiyan leak out ho raha hai kisi ka, to uska matlab hai pelvic floor stress incontinence hai us patient ka pelvic floor muscle weakening. Then internal examination is by the index and the middle fingers. We check the muscle bulk and any asymmetry between the muscles. The pelvic floor manual muscle testing by MMT is have the following grade 0 to 5, and in the 0 is the no contraction, 1 is a flicker, 2 is weak contraction. Now we assess the pelvic floor muscle by the scheme called perfect scheme. In perfect scheme, we check the power of the muscle, endurance, repetitions, how many times the muscle is repeated, and how fast it goes contraction. And we check the every time the contraction time. Achha, the difference, as you know, about the difference between repetitions and the endurance. What is biofeedback? Biofeedback is actually used in adjunct to both examination and rehabilitation point of view. In this, we check the range of the muscles by said patient to contract and relax. While examining on the monitor, the electrical activity or your contractibility of the muscles. Biofeedback is also used as a treatment purpose. And in this, we use different electrodes, surface electrodes, vaginal and anal electrodes. Now, the constipation is caused by the pelvic floor muscle spasm, and muscle spasm is also decreased by some relaxation techniques in physiotherapy. What is pelvic pain? Pelvic pain is basically because of many reasons like physical and emotional trauma, poor posture, any childbirth which causes spasticity of the muscles, pelvic surgery, and poor voiding and defecating habits. Now, moving towards the conservative management of urinary incontinence, we have the behavior and exercise management, electrical stimulation, pharmacological and surgical management. Our focus is on the behavior and exercise management and electrical stimulation. Behavior and exercise management includes bladder retraining and pelvic floor muscle exercises, which is also called Kegel exercises. In bladder retraining, हमें सिर्फ patients को सिर्फ train करना होता है कि उसे कितनी देर अपना urine जो है hold करना है अपने bladder में. और जो mainly हमारे पास एक time limit होती है like 3 hours की हम voiding chart बनाते हैं जिसके हमें होता है कि between 3 hours उसे void नहीं करना, उसे जाके urine leak नहीं करना, उसे control करना है अपने urine पे. और it takes about 6 to 12 weeks. और हम इसको measure करते हैं like voiding diary से. Now, what is pelvic floor muscle exercises? Dr. Arnold Kegel prescribed the medicines like the exercises, which is for the strength of the levator and eye muscles, which helps in ultimately reducing the urinary incontinence, which is called Kegel exercises. Before going towards the Kegel exercises, we should know about the muscular contractions, types of contractions. We have two types of contraction, like isometric contraction and isotonic contraction. Isotonic, as a name decide, that is its remain
इन आइसोटोनिक बेसिकली जो हमारी टेंशन होती है वो सेम रहती है और जो हमारी लेंथ है वो चेंज हो जाती है और उसके दो अपने कंपोनेंट्स होते हैं इसेंट्रिक और कंसेंट्रिक. तो इसेंट्रिक इज बेसिकली जो हम ग्रेविटी के अपसाइड जा रहे हैं लाइक बाइसेप्स के जो हम इस तरह कर रहे हैं, तो ये जो है हमारे पास आइसोटोनिक की कंसेंट्रिक है जिसमें मसल की शॉर्टनिंग हो रही है विद चेंज ऑफ द लेंथ. एंड जो आइसोमेट्रिक होती है उसमें हमारे पास क्या होता है कि हम कोई लेंथ चेंज नहीं होती बल्कि उसमें जो टेंशन है वो जनरेट हो रही होती है. तो आइसोमेट्रिक एंड आइसोकाइनेटिक में मेन डिफरेंस ये है. आइसोकाइनेटिक की अपनी दो हैं इसेंट्रिक और कंसेंट्रिक. इन कीगल एक्सरसाइजेस हम जो यूजुअली कीगल एक्सरसाइजेस में करते हैं वो हमारे पास आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रेक्शंस होती हैं लाइक हम किसी कोई खास रेजिस्टेंस के खिलाफ या उसी जगह पे बैठे बैठे कॉन्ट्रैक्ट करते हैं विद होल्डिंग टेक्निक. दिस इज कॉल्ड आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रेक्शन. तो कीगल एक्सरसाइजेस बेसिकली आइसोमेट्रिक मस्कुलर कॉन्ट्रेक्शंस होती हैं. दिस इज एग्जाम्पल. नाउ हाउ वी प्रिस्क्राइब कीगल एक्सरसाइजेस. द मेन जो सब सारी चीज़ें एक तरफ सारी जो मेन हमारे पास फोकस होता है वो होता है 50 कॉन्ट्रेक्शन या 70 कॉन्ट्रेक्शन पर डे. अब हमें उसको सेट में किस तरह बनाना है ये डिपेंड करता है अकॉर्डिंग टू द फिट मॉडल. फिट मॉडल एक प्रेस्क्राइब करने का मॉडल है एक्सरसाइजेस का जिसमें हम फ्रिक्वेंसी इंटेंसिटी टाइम और जो है टाइप पे डिपेंड करते हैं. तो टाइप हमें पता चल गया कि आइसोमेट्रिक एक्सरसाइजेस हैं. टाइम हमें डिपेंड करता है कि कितनी देर के लिए करना है. तो बेसिकली ये होता है ऐसे कि लाइक 3 सेकेंड्स के लिए आप कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, 10 सेकेंड्स के लिए कॉन्ट्रैक्ट करेंगे विद द सेम टाइम ऑफ इंटरवल. यानी अगर आपने 3 सेकेंड्स के लिए कॉन्ट्रैक्ट किया तो 3 सेकेंड्स का इंटरवल देंगे, गैप देंगे, रिलैक्स करेंगे, देन फिर कॉन्ट्रैक्ट करेंगे और 10 रिपीटिशंस ऑलमोस्ट. ठीक है, तो दिन में अगर आप 5 सेट्स कर रहे हैं तो 5 सेट्स करें 10 रिपीटिशंस के तो 50 कॉन्ट्रैक्शंस हो जाएंगी इन अ डे. और ये ऑलमोस्ट हमें लेता है 6 वीक्स अराउंड जहाँ जब हमें इम्प्रूवमेंट दिखना शुरू होती है. अराउंड हमारे पास ये 3 मंथ्स में भी चला जाता है लेकिन 6 वीक्स में हमें इम्प्रूवमेंट दिखना शुरू हो जाती है यूरिनरी कंट्रोल के ऊपर. अब स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस को कंट्रोल करना बहुत आसान होता है अगर जेन्युइन स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस है क्योंकि उसमें यूजुअली पेल्विक फ्लोर का वीकनिंग होती है. लेकिन अगर हमारे पास अर्जेंसी हो रही है तो कुछ लोगों के साइकोलॉजिकल इश्यूज होते हैं, पुअर डेफिकेटिंग हैबिट पहले रह चुकी होती हैं, तो उसमें उसके लिए उनके लिए सबसे पहले बिहेवियर मॉडिफिकेशन करनी चाहिए, लाइफ स्टाइल मॉडिफिकेशन. तो उसमें सबसे पहले पेशेंट को कहना चाहिए व्हेन एवर उनको फील हो कि जब बहुत ज़्यादा अर्जेंसी है तो वो उस पर कंट्रोल करें, वो वॉशरूम ना जाए उनका जो टाइम लिमिट है उसके अंदर. अगर वो तब भी उनको लग रहा है कि बहुत ज्यादा है तो अगर वो खड़े हैं तो वो बैठ जाएं तो कोई लाइक ऐसी कोई एक्टिविटी करें जिससे उनका माइंड डाइवर्ट हो. उसके बावजूद अगर लगता है उनका यूरिन स्टॉप हो गया और अब वॉशरूम जा रहे हो, मीन वाइल अगर दोबारा उन्हें फील होता है कि उन्हें यूरिन आ रहा है तो दोबारा वो बैठ जाएं, वॉशरूम ना जाएं. यानी वो अपने ब्लडर पे कंट्रोल खुद करेंगे अपनी विल के अकॉर्डिंग. तो अर्जेंसी को कंट्रोल करना आपकी बिहेवियर कंट्रोल होता है लेकिन स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस इज बेसिकली एक्सरसाइजेस. Now what is TENS? अच्छा TENS के बारे में बहुत मिसकंसेप्शन है कि ये एक टाइप ऑफ इलेक्ट्रिकल स्टिमुलेशन है. हाँ ये एक इलेक्ट्रिकल स्टिमुलेशन है लेकिन इसका मेन पर्पस है फॉर पेन मैनेजमेंट. ये कोई नर्व स्टिमुलेशन के लिए काम नहीं कर रहा. नर्व स्टिमुलेशन काम कर रही है फॉर द पेन गेट थ्योरी. पेन गेट थ्योरी पे काम करता है, उससे हमारा पेन कंट्रोल हो जाता है. तो TENS जो है वो कभी भी आपके लिए इलेक्ट्रिकल स्टिमुलेशन के तौर पर काम नहीं होती. किसी नर्व को स्टिमुलेट करने के लिए हम सिर्फ TENS यूज़ नहीं करते. इन इलेक्ट्रिकल अच्छा लाइक TENS है क्या, ट्रांसक्यूटेनियस नर्व स्टिमुलेशन है जिसमें हम हमारे पास डिफरेंट वेव फॉर्म्स हैं करंट की. तो कोई पल्स होती हैं, साइनोसाइडल होती हैं, मोनोफेजिक करंट हैं, डिफरेंट टाइप्स ऑफ करंट्स होते हैं. तो पल्स शेप इसका यूजुअली रेक्टेंगुलर होता है विद इसकी 100 से 200 माइक्रोसेकेंड्स होती है. फ्रिक्वेंसी 150 हर्ट्ज होती है एंड जो बेसिकली ये पेन मैनेजमेंट के लिए काम आता है. अगर हम इलेक्ट्रिकल स्टिमुलेशन की तरफ जाएँ तो उसमें हमारे पास डिफरेंट इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस हैं जिसमें डिफरेंट करंट्स आते हैं और डिफरेंट मोडालिटीज़ हैं. लाइक हमारे पास जैसे न्यूरोमस्कुलर इलेक्ट्रिकल स्टिमुलेटर है, मस्कुलर इलेक्ट्रिकल स्टिमुलेटर है जो सिर्फ मोटर पॉइंट पे काम करता है मसल्स के, TENS है, इंटरफेरेंशियल थेरेपी है. अच्छा अब ये सारे जो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस हैं इनके डिफरेंट करंट्स हैं. तो कोई करंट जो मोडेलिटी है, कोई करंट हमारे पास डायनेमिक करंट यूज़ करती है, कोई फेरेटिक करती है एंड कोई कोई जो है हमारे पास गैल्वेनिक करंट यूज़ करता है. अच्छा
अच्छा लाइक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस के हमारे पास एक खास स्टैंडर्ड्स हैं रिकमेंडेड लाइक हमारे पास फ्रीक्वेंसी हम यूजुअली यूज़ करते हैं बिटवीन 100 to 100 तो जो मेन यूज़ होती है वो 35 हर्ट्ज़ होती है उसकी पल्स विड्थ जो होती है 0.25 माइक्रोसेकंड्स होती है टाइप जो होती है वो हमारे पास बायफेसिक रेक्टेंगुलर करंट होती है और वही होता है वैसे 5 सेकंड्स का कॉन्ट्रैक्ट होता है एंड देन होल्ड फॉर 10 सेकंड्स शुरू में हम जो मॉडेलिटी यूज़ करते हैं फॉर 5 मिनट्स देन उसको फिर आगे जाके 20 मिनट्स तक ले जाते हैं एंड नाउ व्हाट इज डायडायनेमिक करंट डायडायनेमिक करंट इज बेसिकली मिक्स टाइप ऑफ करंट जिसमें फेरेटिक एंड गैल्वेनिक दोनों करंट्स होते हैं मोनोफेसिक होता है व्हाट इज मोनोफेसिक मोनोफेसिक इज अ टाइप ऑफ वेव फॉर्म जो हमें सेकंड में दिख रही है मोनोफेसिक साइनसॉइडल वेव तो ये बेसिकली हमारे पास डायडायनेमिक करंट में यूज़ होती है इसमें ये एक एक्चुअली रेक्टिफाइड अल्टरनेटिंग करंट है जिसकी ड्यूरेशन जो है वो 10 मिली सेकेंड्स की है इसकी वेव फॉर्म जो है वो साइनोसाइडल है जो हमारे पास हेल्प करता है मसल एजुकेशन में और स्ट्यूमुलेशन प्रोवाइड करता है एट लोअर इंटेंसिटी इसकी ड्यूरेशन यूजुअली 12 मिनट्स होती है और हम इसको डेली यूज़ कर सकते हैं ऑल्टरनेट डेज पर भी कर सकते हैं लेकिन हमारा फोकस होता है 12 सेशंस दिस इज़ द मोनोफेसिक साइनोसाइडल वेव फॉर्म We have different pulsatile surge mode. Now, what is Faraday current? Faraday current is a type of surge impulse, and it is of each surge consists of the 1.2 milliseconds, and the whole surge lasts for 2 to 3 seconds with an interval of 3 seconds. The electrodes are there are different techniques, and we use surface electrodes and internal electrodes. In Faraday current, we have surface electrodes, one at the perineum region and other at the sacral region, with the gauze covering gauze and moistened by the tap water to provide only the medium. जितने भी इलेक्ट्रोथेरेपी के मोडालिटीज़ हैं उसकी इंटेंसिटी वेरीज़ करती हैं अकॉर्डिंग टू द पेशेंट परसेप्शन हम जब भी कोई मोडालिटी लगाते हैं हमारा फोकस ये होता है कि हम पेशेंट को पिंस एंड नीडल सेंसेशन देंगे बस कोई विजिबल कॉन्ट्रैक्शन नहीं देंगे एक्चुअली जब हम कभी इंटेंसिटी बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ कर देते हैं तो हमारे मसल कॉन्ट्रैक्ट होते हुए दिखते हैं बहुत बुरी तरीके से तो वो हमारा फोकस नहीं होता हमारा होता है कि पेशेंट हम पूछते रहते हैं कि आप हम इंटेंसिटी बढ़ा रहे हैं आपको कितना फील हो रहा है जैसे ही उसे लगता है कि मुझे कुछ करंट की तरह कोई चीज़ या टिंगलिंग इफेक्ट आ रहा है तो हम वहीं पर उसको रोक देते हैं वही उस पेशेंट की अपनी इंटेंसिटी होती है हर पेशेंट का अपना थ्रेशोल्ड होता है तो उसकी कोई फिक्स वैल्यू नहीं होती देन अदर इज एच वी पी जी एस लाइक हाई वोल्टेज पल्स गैल्वेनिक करंट ये भी न्यूरोमस्कुलर स्ट्यूमुलेटर होता है शॉर्ट ड्यूरेशन का होता है हाई वोल्टेज होता है 300 वोल्ट्स तक का मोनोफेसिक होता है वेव फॉर्म और कभी कभार हम इसकी ड्यूरेशन फिक्स भी कर देते हैं 100 पर ये मैकेनिकल कॉन्ट्रैक्शन करवाता है और ये डिक्रीज करता है मोटर स्पास्टिक्स जो कॉन्स्टिपेशन में बहुत हेल्पफुल होता है और इसकी जो ड्यूरेशन होती है ऑलमोस्ट 30 मिनट्स पर डे अच्छा व्हाट इज़ इंटरफेरेंशियल ये भी एक और टाइप ऑफ करंट होता है इसमें यूजुअली ये मीडियम फ्रिक्वेंसी करंट्स होते हैं जो दो मीडियम फ्रिक्वेंसी मिलके इसको हम लगाते इस तरह कि हमारे पास इसमें 4 इलेक्ट्रोड्स होते हैं जो भी प्लेसमेंट होती है उसको हम क्रॉस में लगाते हैं ताकि वो लो फ्रिक्वेंसी करंट बन जाए इसका ड्यूरेशन जो होता है 20 मिनट्स होता है और ट्वाइस अ वीक हमें यूज़ करना होता है ऑलमोस्ट इसकी जो रिकवरी होती है वो फॉर 3 वीक्स में हमें दिखना शुरू होती है और असिस हम उसे वही वार्डिंग चार्ट से करते हैं कि जो वॉइड पैड्स होते हैं वो कम यूज़ होना शुरू होते हैं यूरिनरी लीकेज कम होना शुरू हो जाता है इन पेशेंट्स में अच्छा ओवर एक्टिव ब्लडर में जो है बहुत कम रोल है फिजियोथेरेपी का अपना क्योंकि इसमें बेसिकली कोई पैथोलॉजी होती है जिसको पहले इनकाउंटर करना ज़्यादा ज़रूरी है जिसमें हमारे पास सैक्रल नर्व स्ट्यूमुलेटर होते हैं परक्यूटेनियस टिबियल नर्व स्ट्यूमुलेटर है जिसमें सैक्रल नर्व स्ट्यूमुलेटर में हम यूजुअली कोई बैटरी टाइप पेसमेकर होता है जो हम इंसर्ट कर देते हैं सैक्रल रीजन पे और हम उसको कॉन्ट्रैक्ट करके देखते हैं थोड़े दिन तक देखते हैं अगर वो बेनिफिशियल होता है तो फिर हम उसको परमानेंटली अंदर इम्प्लांट कर देते हैं पर नॉट ये लाइक फिजियोथेरेपी के अंडर नहीं आता है सैक्रल नर्व स्ट्यूमुलेशन एज अ ट्रीटमेंट पर्पज सैक्रल नर्व स्ट्यूमुलेशन आता है वो एक अलग प्रोसीजर है जिसके अंदर हम सिर्फ सरफेस इलेक्ट्रोड यूज़ करते हैं कोई इंटरनल इलेक्ट्रोड यूज़ नहीं करते कोई इम्प्लांट नहीं करते इलेक्ट्रोड तो जो सर्फेस इलेक्ट्रोड करते हैं वो यूजअली हम सैक्रल प्लक्सिस तक पहुँचाने के लिए टिबियल नर्व को स्ट्यूमुलेट करते हैं एट द लेटरल मेल्यूलस पे सर्फेस इलेक्ट्रोड्स लगा देते हैं इस तरह सरफेस इलेक्ट्रोड्स लगा देते हैं जो वो पूरा सैक्रल प्लेक्सस को स्टिमुलेट करता है और फिर वो हमारे पास स्टिमुलेशन कॉज करता है पेल्विक फ्लोर मसल्स की
तो वो ट्रीटमेंट पर्पस के तौर पे होता है. पर्क्यूटेनियस टिबियल नर्व में भी टिबियल नर्व को स्टिमुलेट करने के लिए इसी तरह की नीडल इंसर्ट की जाती है एंकल के स्किन के पास, और एक बैटरी होती है और सिर्फ ऑपरेट करती है इसको 12 सेशंस पर वीक देते हैं, और बेनिफिशियल होता है परमानेंटली इसको भी प्लेस कर दिया जाता है. अच्छा, हमारे पास डिफरेंट टेक्निक्स हैं फॉर इलेक्ट्रोथेरेपी. EMG इज़ अ टेक्निक ऑल्सो, जिसमें हम नीडल इंसर्ट करते हैं और इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी देखते हैं मसल्स की. तो हम इसके साथ कंबाइंडली हम इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस भी यूज़ कर सकते हैं, लाइक हम EMG के साथ कोई इलेक्ट्रोथेरेपी का कोई डिवाइस मोडालिटी भी यूज़ कर सकते हैं बेटर फंक्शन के लिए. और इसके अलावा इसमें बायोफीडबैक भी हो सकता है कि आइधर जो पेल्विक फ्लोर मसल की स्ट्रेंथनिंग है वो बहुत ज़रूरी है पेशेंट के कंप्लायंस पे. हम उसको बता दें, हम उसको बोले 15 डेज बाद आएँ और 50 कॉन्ट्रेक्शंस करके आएँ, हमें नहीं पता कि आइधर वो कॉन्ट्रेक्शंस की उसने उतनी रिपीटेशंस के साथ और वो जो है उसने सही भी करी कि नहीं. तो बायोफीडबैक इज एक्चुअली अ मैकेनिज्म टू चेक कि पेशेंट सही कर रहा है कि नहीं कर रहा, जिसमें हमें पेशेंट को कॉन्ट्रैक्ट करवाते हैं इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी चेक करते हैं कि वो उसी मसल को कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं. यूजुअली हम भी जब कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो हम भी अपने एब्डोमेन के मसल्स को कॉन्ट्रैक्ट करने लगते हैं पेल्विक फ्लोर के बजाय. जब कोई बोलता है तो हम यूजुअली सांस बंद करके और अंदर इस तरह से मसल कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, वो मैनर जो है बिल्कुल सही नहीं होता. वो बेसिकली हम अपने एब्डोमेन के मसल्स को कॉन्ट्रैक्ट कर रहे होते हैं. हमें जब पेल्विक फ्लोर के मसल को कॉन्ट्रैक्ट करना है, सिर्फ ये एग्जाम्पल है कि हम उसे बोलें कि जब आप वॉशरूम जा रहे हैं और आपको लगता है कि आपको यूरिन बिल्कुल निकलने वाला है तो आप उसे कंट्रोल करते हैं, तो वो एक्चुअली में पेल्विक फ्लोर मसल होते हैं जो हम कॉन्ट्रैक्ट करते हैं. तो ऐसे कॉन्ट्रैक्शन करना और कंप्लायंस देखना बहुत ज़रूरी है, उसी में बेनिफिशियल होगी वो कोई भी आपकी प्रिस्क्राइब एक्सरसाइजेस. पेल्विक फ्लोर इलेक्ट्रिकल स्टिमुलेशन जो है वो हम यूरिन कॉन्टिनेंस में यूज़ करते हैं, और यूजुअली बहुत सारे रिसर्चेस हुई हैं जिसमें डिफरेंट टेक्निक्स यूज़ करी हैं और जिसमें कंबाइंड थेरेपी भी हुई है और डिफरेंट टाइम सेशंस के साथ हैं, लाइक किसी में 15 मिनट्स के लिए दिन में दो दफ़ा किया या 30 मिनट्स के लिए दिन में एक दफ़ा उसको प्रोवाइड किया गया. अच्छा, एक्सटर्नल स्टिमुलेशन जो हम सरफेस इलेक्ट्रोड प्लेसमेंट करते हैं वो, और एक इंटरविजाइनल इलेक्ट्रिकल स्टिमुलेशन देते हैं. उन दोनों में दोनों अपनी जगह बेनिफिशियल है, लेकिन इंटरविजाइनल जो है वो हमारे पास सोर्स ऑफ इन्फेक्शन है. वो कोई फॉरेन बॉडी को अंदर एंटर कर सकता है, जिसकी वजह से एक्सटर्नल इलेक्ट्रिकल स्टिमुलेशन ज़्यादा इफेक्टिव है. ये इस तरह से हम प्लेसमेंट करते हैं. विजाइनल और एनल इलेक्ट्रोड्स कभी भी एक साथ प्लेसमेंट नहीं होते, सिर्फ डायग्राम में हमारे पास. अगर हम विजाइनल को कर रहे हैं तो हम विजाइनल इलेक्ट्रोड करेंगे विद सरफेस इलेक्ट्रोड, और अगर हम कोई एनल स्पिंथर को स्ट्रॉन्ग करने के लिए कर रहे हैं तो फिर हम एनल स्पिंथर इलेक्ट्रोड की प्लेसमेंट करेंगे विद सरफेस इलेक्ट्रोड. ये स्टिमुलेशन देंगे किसी भी करंट के साथ दे सकते हैं, फेराडिक से, गैल्वेनिक, आप डायनेमिक करंट, वो टेक्निक्स एंड डिफरेंट अप्रोचेज हैं. द बायो फीडबैक द सेम जो मैं अभी बता रही थी कि EMG के साथ हम असिस्टेड पेल्विक फ्लो मसल ट्रेनिंग करवा सकते हैं, जो बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है क्योंकि उससे हमें हम जो लाइन ऑफ ट्रीटमेंट है हमारा बिल्कुल सही रहता है, हमें पता चलता है कि वो पेशेंट सही कर रहा है. ये हम डिस्कस कर चुके हैं कि किस तरह हमारे पास प्रॉप की प्लेसमेंट होती है, स्मॉल बैटरी होती है, उसके अलावा सरफेस इलेक्ट्रोड्स होते हैं, उसको कोई टिंगलिंग उसको कोई हर्ट नहीं होना चाहिए, कोई बर्न नहीं होना चाहिए. जो डिप्राइव्ड ऑफ सेंसेशन एरियाज हैं उधर हमें नहीं लगाने हैं सरफेस इलेक्ट्रोड्स, ताकि वो बता सके कि उसे फील हो रही है टिंगलिंग सेंसेशन है कि नहीं है. अच्छा, डिफरेंट ट्रीटमेंट टाइम्स होते हैं, लाइक हमारे पास एक्यूट मैक्सिमल होता है और क्रॉनिक होता है. तो एक्यूट मैक्सिमल में ये होता है कि हाई इंटेंसिटी होती है, और क्रॉनिक में जो होता है वो लो इंटेंसिटी होती है फॉर लॉन्ग पीरियड. इलेक्ट्रिकल स्टिमुलेशन हम जो है वो बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है यूरिनरी इनकॉन्टिनेंस में, स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस में. यूजुअली फीकल इनकॉन्टिनेंस में हम जो यूजुअली एक्सरसाइज कराते हैं वो एनल स्पिंथर्स पे काम करने के लिए करते हैं, जिसमें हम पेशेंट्स को बोलते हैं कि वो वैसे ही होल्ड करें उसी तरीके से फॉर 20-30 सेकेंड्स एंड देन इंटरवेल ऑफ 20-30 सेकेंड्स का. अच्छा, उसके अलावा कीगल एक्सरसाइज के बारे में है कि ये सिर्फ पेल्विक फ्लोर मसल स्ट्रेंथनिंग कराता है फीमेल्स में, जबकि ये ज़रूरी नहीं है. मेल्स के लिए भी पेल्विक फ्लोर की स्ट्रेंथनिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और इसी के लिए सेम कीगल एक्सरसाइज सेम इसी तरीके से रिपीटेशंस के साथ प्रिस्क्राइब की जाती हैं, जो कि बहुत ज़्यादा जो हम लाइक हम मॉडरेट टू विगोरस एक्सरसाइजेस अगर हम कराएं तो वो हमारे पास चांसेस ऑफ कोई यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शंस या BPH का चांसेस बहुत कम कर देते हैं, अबाउट टू 25%. प्रोस्टेट के इनलार्जमेंट जो है वो यूरेथ्रल की वहाँ पे ऑब्स्ट्रक्शन करा सकता है, जिसकी वजह से हमारे पास यूरिनरी इनकॉन्टिनेंस हो सकता है या ओवरफ्लो इनकॉन्टिनेंस हो सकता है.
ये पेल्विक ट्रेनिंग है जिसे हम कहते हैं. तो ये यूजुअली ये खुद कीगल एक्सरसाइजेस में इंक्लूड नहीं होती. ये कीगल एक्सरसाइजेस में हमारे पास मेन, अभी हम डिस्कस करेंगे, तीन मेन एक्सरसाइजेस होती हैं. इसके अलावा हमारे पास, क्योंकि लेटरल रोटेटर्स ऑफ हिप के अभी हमने शुरू में डिस्कस किए थे, वो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं किसी पेल्विक फ्लो को असिस्ट करने के लिए, तो उसमें हम लोग जो है पेल्विक की स्टेबिलिटी और पेल्विक की फ्लेक्सिबिलिटी पर भी काम करते हैं. तो पेल्विक टिल्टिंग जो है बेसिकली जो है पेल्विस की स्टेबिलिटी पर काम करता है. ये हमारे पास लाइक नंबर वन जो है वो हमारे पास वॉल स्क्वैट है, जो हम स्क्वैटिंग कर रहे हैं वॉल स्क्वैट कहलाता है. ये पेल्विक स्टेबिलिटी और फ्लेक्सिबिलिटी पे काम करता है. हमारे पास फिजियो बॉल के साथ हम यही सारी एक्टिविटीज फिजियो बॉल पे भी कर सकते हैं. ये नी टू चेस्ट है, जो थर्ड वन है, ये नी टू चेस्ट कराती है, जिसके अंदर हम बैक और हमारे हिप फ्लेक्सर्स काम कर रहे होते हैं, ताकि उसकी कोई स्पास्टिसिटी ना हो, जिसकी वजह से वो अल्टीमेटली कोई पेल्विक फ्लो की स्पास्टिसिटी कॉज ना करे, जिसकी वजह से अल्टीमेटली कोई इनकॉन्टिनेंस हो. या जो लास्ट है वो वही पेल्विक टिल्टिंग है. दिस इज एक्चुअली कॉल्ड पेल्विक क्लॉक एक्सरसाइजेस. पेल्विक क्लॉक एक्सरसाइजेस, इसमें हम करते क्या हैं कि पेशेंट्स के पेल्विस को इलियक क्रेस्ट से होल्ड करते हैं एंड देन उसको अपवर्ड डाउनवर्ड लेटरली रोटेट करते हैं, ताकि उससे हमारे पास पेल्विक की फ्लेक्सिबिलिटी रहे. ठीक है, तो अब मैं इसको दोबारा कंटिन्यू कर रही हूँ. दिस इज लेटरल. इसके डिफरेंट आप होते हैं, आप लाइक जो पैटर्न है आप डायगनली भी इसको यूज़ कर सकते हैं, कि डायगनली भी हम यूज़ कर सकते हैं, अपवर्ड मूवमेंट भी करा सकते हैं. दिस इज नी टू चेस्ट, जिसमें हम हिप फ्लेक्सर्स पे, नी फ्लेक्सर्स पे काम कर रहे हैं, ताकि कोई स्पास्टिसिटी ना हो पेरिफॉर्मर्स या लेटरल रोटेटर्स की. दिस इज पेल्विक टिल्टिंग. अच्छा, पेल्विक टिल्टिंग के लिए सबसे ज़रूरी है कि फौरन रिदमिक कॉन्ट्रेक्शन नहीं हो, लाइक फौरन से ऊपर गए और नीचे आ गए, फौरन से नीचे गए, तो उसके लिए हमेशा होल्ड करना बहुत ज़रूरी होता है. और ड्यूरिंग दिस पेल्विक फ्लो में आप जो है पेल्विक फ्लो की अपनी कीगल एक्सरसाइजेस भी कर सकते हैं. कीगल एक्सरसाइजेस में सबसे जो पहली चीज़ थी वो यही थी कि आपको कंट्रोल करना है. तो आप जब ऊपर होल्ड करते हैं पेल्विक टिल्टिंग में, तो आप उसके साथ अपने पेल्विक फ्लो मसल्स के कॉन्ट्रैक्ट भी कर सकते हैं. 3 सेकेंड्स काउंट करा आपने एंड देन आपने रिलैक्स किया अपने उन मसल्स को भी, और उसके साथ आपने अपनी पेल्विस को भी चले आए, फिर दोबारा ऊपर गए, इसी तरह कॉन्ट्रैक्ट किए. तो हम ये मॉडिफाइड होता है, आप इसके साथ एक अगर पेशेंट आपके पास आ रहा है और अगर वो पेल्विक टिल्टिंग कर पा रहा है, तो उसके बाद आप उसको मॉडिफाई कर सकते हैं, उसको अपनी कीगल एक्सरसाइजेस के साथ भी करा सकते हैं. ये एक लाइक फिजियो बॉल दे दें, कोई कुशन दे दें जो आप, जिसको आप कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हो. ये हिप एडक्टर्स की स्ट्रेंथिंग है, लाइक हम हिप को अंदर की तरफ मूव कर रहे हैं, तो ये स्ट्रेंथिंग ऑफ हिप एडक्टर्स हैं. थेराबेंड्स, ये थेराबेंड्स कहलाते हैं, जो आपको येलो कलर का दिख रहा है. इसमें डिफरेंट रेजिस्टेंस के साथ होते हैं, येलो, ऑरेंज, ग्रीन, डिफरेंट रेजिस्टेंस पे होते हैं, और ये पेशेंट को हम प्रिस्क्राइब करते हैं वन बाय वन. लाइक हमने सबसे कम रेजिस्टेंस वाला पहले कराया, फिर हमने देखा पेशेंट ये कर सकता है, इतनी रेजिस्टेंस बर्दाश्त कर सका है, मसल्स पावर इंक्रीज हो रहे हैं, तो फिर हम दूसरे थेराबेंड्स देते हैं इसको. और ये जो था बेसिकली इसमें, क्योंकि बाहर मूव कर रहा था, तो ये एबडक्शन पे काम कर रहे, तो हिप एबडक्शन की स्ट्रेंथनिंग करा रहे. अच्छा, जितनी सारी हमारे पास कीगल एक्सरसाइजेस हैं, वो हम सारी एक्वेटिक थेरेपी के तौर पे भी यूज़ कर सकते हैं, हाइड्रोथेरेपी, जो बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है. तो जितने ज़्यादा पेशेंट अगर लाइक ऑन बेड कर सकता है स्टैंडिंग में, फिर हम उसे मॉडिफाई करते हैं ऑन सिटिंग, फिर उसको हम स्टैंडिंग में कराते हैं वही एक्टिविटी, और फिर हम उसको एक्वेटिव की तरफ ले जाते हैं. ये सारी पेल्विक फ्लोर एक्सरसाइजेस हैं. सिंगल नी टू चेस्ट है, सबसे फर्स्ट पे हमारे पास वही मसल कॉन्ट्रेक्शन है पेल्विक फ्लोर की, देन उसके बाद पेल्विक टिल्टिंग है जो नीचे हम देख रहे हैं, उसके बाद सिटिंग में वो एबडक्टर्स की स्ट्रेंथनिंग कर रहा है, देन सिंगल नी टू चेस्ट,
देन उसके बाद डबल नी टू बोथ नीज हैं आपके जो चेस्ट से वो स्ट्रेच कर रहा है. देन उसके बाद ये कहलाती है सिंगल जो लेग रेस कहलाती है. ठीक है, ये सारे जो लास्ट की थ्री हैं ये बेसिकली हिप पे काम कर रहे हैं हम. उसके अलावा उसके ऊपर हम उस पहले वाले पे सारे पेल्विस की स्ट्रेंथिंग पे काम कर रहे हैं, स्टेबिलिटी पे. थैंक यू. Thank you very much for your presentation. The main idea behind asking your department to come on stage is that we are mainly concerned with bladder rehabilitation, because we have got patients who are adults, male and female. So we are slightly different from the pediatric group because they have got their different patient positions. The problem is we can only diagnose and prescribe something, but the actual prescription and treatment will be given by yourself. There are three components to bladder functioning. One is urology as such, the other one is neurology, and the third one is yourself. When these three departments, if they don't talk to each other, they are not on the same platform, they can't understand what they are speaking or asking, then we will not be able to deliver the actual treatment to the patient. So our main goal is to address the problem of the patient. What we have done on the urology front is we have devised one clinic, and it is running for the past maybe 4 months or 6 months. And this is basically a functional urology clinic, or you can call it on a bigger term a neuro-urology clinic. So when this neuro-urology comes into play, then your position is the pivotal position where everything will be revolving around you. So if you are not particularly strong in your philosophy and you can't understand what we are talking about, then we will not be able to deliver the actual kind of treatment. So that is the main purpose of asking you.